आप 2.5-3 ग्राम हल्दी थोड़ी तवे के ऊपर हल्की गर्म कर लें। गर्म करके उसको किसी कटोरी में बर्तन में डाल लें। अब उसके अंदर आप 2 या 3 चम्मच शहद मिला के उसको अच्छी तरह घोल के चाट लें। आपकी काली खांसी ऐसे समाप्त होगी जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तीली जला के समाप्त करती है। परंतु ये क्रिया आपने हर 3 घंटे बाद करते रहना जब तक आप सोते नहीं हैं। और खान पान पे ध्यान देना कि किसी किस्म की चिकनाहट नहीं लेनी, ठंडा पानी पीना, पानी हल्का गर्म पीना, पानी के अंदर लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पीना, 1 गिलास पानी पीने में आधे घंटे का समय लगाना यदि आवश्यक है। अब दूसरा नुस्खा है विष्णुकांत की भस्म का। विष्णुकांत को जड़ों के साथ निकाल लें, छाया में सुखा लें। सुखाने के बाद इसको किसी बर्तन के अंदर रख के जला दें, इसकी राख बन जाएगी। इस राख को यदि आपके पास 250 ग्राम राख है तो आप इसमें 10 लीटर पानी मिला दें। अब ये राख मिट्टी के बर्तन में मिलानी है आपने, कहीं अमोनियम का बर्तन है या दूसरा किसी धातु का बर्तन है तो वो नुकसान कर जाएगा। बर्तन मिट्टी का चाहिए। अब इसमें बर्तन में पानी के अंदर उसको घोल के रख दें। दिन में 2-3 बार उसको हाथ डाल के घोलते रहें या लकड़ी से उसको घोलते रहें। 8 दिन के बाद उसको घोल के कपड़े से छान लें। छान करके जो पानी है, इस पानी को आप लोहे की कढ़ाई के अंदर धीमी आंच पे इतना उबालना कि पानी सूख जाए, और सूखने के बाद जो पानी के अंदर राख घोल के आई थी वो बिल्कुल मैदे की भांति आपको बर्तन के अंदर से मिलेगी। अब ये दवाई इतनी ज़बरदस्त है कि जितना मसूर की दाल का दाना होता है इतनी एक खुराक शहद के साथ दी जाती है। 1 चम्मच शहद में मसूर के दाने के बराबर ये विष्णुकांत की भस्म मिला करके उस रोगी को चटाई जाती है जिसको काली खांसी है या टीबी है या ब्रोंकाइटिस है या परवाना बलगम वाला रोग है। जैसे आप इस भस्म को चाटेंगे, चाटते चाटते आपके गले में ऐसे ठंड महसूस होगी जैसे जले हुए स्थान पर बर्फ रख के उसको ठंड महसूस होती है। खुराक लेने के 3 घंटे के बाद उसकी खांसी पे ऐसे रोक लगेगी जैसे भागती गाड़ी को ड्राइवर एमरजेंसी ब्रेक लगा के एक जगह खड़ी कर देता है। और जब भी आपको खांसी उठने के लिए थोड़ी सी हलचल होने लगे, उसी टाइम 1 चम्मच शहद में मसूर के दाने के बराबर जो आपने भस्म बना रखी मिला लें और उसको चाटें। चाटने के बाद आपको खांसी नहीं उठेगी। अब दिन का खाना जो आपने 10 बजे तक खा लेना इसका, जिसको खांसी है, खाने के अंदर मूंग, मोठ, मलका, मसूर ये दालें लेनी है। सीजन के अनुसार जो भी आपकी हरी सब्जी सब ले सकते हैं, परंतु सब्जी छिलके के साथ। और नमक आपने सिंधा या काला प्रयोग करना है। आयोडीन नमक इसमें बिल्कुल प्रयोग नहीं करना। आयोडीन से तो आपको रोग बढ़ेगा, घटेगा नहीं। और जो भी आपने साग सब्जी कोई भी बनानी है तो उसमें हल्दी जरूर डालना, काली मिर्च, काला नमक डालना या सिंधा नमक डालना। अब जितनी आपको भूख है उतनी आप गेहूँ छोड़ के जो मैंने अनाज लगा रखे हैं, जौ, चना, मक्का, बाजरा, मूंग, मोठ, चुलाई, सिंगाड़े, ये अपनी इच्छा के अनुसार कम ज़्यादा ले सकते हैं। अब इसमें 50 ग्राम अजवाइन भून के, 100 ग्राम तिल भून के मिला लें। और आटे को पिसा के जब भी आपने रोटी खानी है तो दिन में 10 बजे तक खा लें। पहले आटे को सख्त गूंद के खुले पानी में रख दें और इतने में आपने दाल सब्जी जो भी खानी उसको तैयार कर लें। परंतु दाल सब्जी जो आपने खानी कुकर में नहीं पकानी, अमोनिया के बर्तन में नहीं पकानी। यदि कलाईदार पीतल का बर्तन है तो सोने पे सुहागा, यदि तांबे का बर्तन है तो भी कलाईदार, सोने पे सुहागा। इसमें किसी किस्म का केमिकल नहीं लेना। जैसे अमोनिया का बर्तन है या आपका लोहे का बर्तन है तो इसमें वो चीज़ें उतना लाभ नहीं देगी जितना मिट्टी के बर्तन में बनाई हुई चीज़ लाभ देगी। जब दाल या सब्जी जो भी आपने बनाई वो पक जाए, नीचे उतार लें, तवा गैस पे रख दें या चूल्हे पे रख दें और उस आटे को पानी से निकाल के दोबारा गूंदें। सख्त आटा रखकर मलाई हो गया। अब इसकी जो रोटी बनानी आपने वो बाजरे की रोटी के समान बनानी, ज़्यादा पतली नहीं बनानी। और रोटी जब अच्छी तरह सीख जाए तो उसको थाली के अंदर डाल के ऊपर से जो भी दाल सब्जी है उसको डाल दें और कम से कम 15 मिनट तक उसको ढक के रख दें। 15 मिनट बाद वो रोटी आपकी उसके अंदर गल गई होगी। गल गई तो भी ठीक है, नहीं गली तो फिर आप हाथ से मसल सकते हैं। जैसे सूप पीने का होता है ऐसे पीने वाली सब्जी आपकी रोटी बने। और इसके खाते समय 2 गिलास गर्म पानी, लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पीना अति आवश्यक है। उसका नियम है कि 2-4 गिराई खाना खाया, 2 घुट पानी पिया, फिर 2-4 गिराई खाना खाया, 2 घुट पानी पिया। पानी पीने में, खाना खाने में यदि आप 1 घंटा लगाते हैं तो मैं दावे से कहता हूँ कि जब तक आपके शरीर के अंदर सांस है तब तक आपको काली गोरी कोई खांसी नहीं होगी। जी। मेरा नाम धीरज कुमार है। मैं हरियाणा के शहर रेवाड़ी से आया हूँ और मुझे करीबन